रात हो गई है दोस्तों। और अब भूख लग रही है बहुत ज़्यादा तेज़। ठीक है, तो आज डिनर पे आ रहे हैं हम लोग, स्पेशल डिनर। ठीक है, देखते हैं बाहर यहाँ पे क्या है। एक यहाँ पे इवनिंग नाइट भी हुई है। लेट्स सी क्या मिलता है खाने को आज, और क्या इवनिंग नाइट में यहाँ पे है, कैसा लुक है इस रिजॉर्ट का, तो देखते हैं। तो गाइज़ ये यहाँ का कैंप फायर का एरिया है और यहाँ पे कल्चर प्रोग्राम भी होते हैं। तो आज कैंप फायर हुआ नहीं है और शायद हो भी गया हो तो पता नहीं है हमें, क्योंकि हम लोग लेट आए हुए हैं। और यहाँ पे आप देख रहे हैं कि कोई भी गेस्ट नहीं दिख रहा है। हाँ, एक गेस्ट ज़रूर मैंने देखे थे, बाकी लोग यहाँ पे मौजूद नहीं थे। तो हम लेट आए पहुँचे हैं और ये आर्टिस्ट बैठे हुए हैं जो कल्चर प्रोग्राम यहाँ पे अभी दिखाएंगे अपना। और बहुत अच्छा लगता है जब आप कहीं घूमने जाते हो या कहीं विज़िट करते हो और आपको अपने देश की संस्कृति से रूबरू होने का मौका मिलता है। और यहाँ पर पूरी फैसिलिटीज़ गेस्ट को दी जाती हैं, जैसे कि आप देख रहे हो ये सारा सामान जो रखा हुआ है वो काफ़ी लग्जीरियस सामान है। सब खाने का सामान है और ड्रिंक्स वगैरह भी रखे हुए हैं। और लाइट्स वगैरह भी काफ़ी अच्छी लगाई हुई हैं रात में। पूरा अगर आप रिज़ॉर्ट देखोगे, हम पूरा तो नहीं घूम पाए लेकिन काफ़ी शानदार तरीके से सजा हुआ होता है। तो ये लोग अभी डांस के लिए तैयार हो रही थी और अपने जो भी ज्वेलरी वगैरह थी वो सब पहन रही थी। अब ये तैयार हो चुकी हैं और अब डांस ये करेंगी। नहीं, भूल गई। लॉकर में लॉकर। तो गाइज़ मेरा भी मन डांस करने को करने लगा और डांस कहीं हो रहा हो और मैं ना नाचूं तो ऐसा हो ही नहीं सकता। तो मैं भी इनके साथ डांस करने
डांस वांस करके यहाँ आ गए हैं। और ये डाइनिंग एरिया है यहाँ का, और ये बहुत ही ज़्यादा लग्जेरियस है, बहुत ही अच्छा है डाइनिंग एरिया। मैं आपको बैक कैमरा करके दिखाती हूँ।